हेलो दोस्तों, स्वागत है राकेश सक्सेस क्लास पर। आप सभी को बताना चाहता हूं कि जो भी व्यक्ति जो भी मेरे दोस्त बिहार बेल्ट्रॉन के लिए तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए कहे तो एक पेपर होगा जिसमें 60 प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। कहे तो उसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। कहे तो फ्रेंड्स उसमें इंग्लिश टाइपिंग कहा जाए तो और हिंदी टाइपिंग मांगा हुआ है। इंग्लिश टाइपिंग की बात करें तो आपका 35, ठीक है। हिंदी की बात करें तो आपका 25 मांगा गया है, ठीक है। तो आप सब बताइएगा फ्रेंड्स कि हिंदी टाइपिंग जो है देख सकते हैं यहाँ पर, मतलब कि यहाँ पर जो 411 वर्ड है, इसमें 434 वर्ड है, ठीक है। और वहाँ पर है एक पेपर जिसमें कहे तो इसमें कितना वर्ड है, 418 वर्ड है। तो अभी हमने मतलब कि कौन सा हमारा प्रस्तावना जो कर्पूरी ठाकुर का है, मतलब ये वाला हमारा, ठीक है। ये वाला जो है, इससे रुक जाइए, इसको हमने मारा अभी टाइपिंग, देख सकते हैं यहाँ पर प्रस्तावना कर्पूरी ठाकुर भारतीय राजनीति, ठीक है। तो अभी इसमें 434 वर्ड है, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर हमने टाइप किया है, ठीक है, देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पर तो जो 400 का है तो 400 जो 34 वर्ड है हमको टाइप करने में कहा जाए तो 20 से 21 मिनट लगता है, ठीक है। हम इस समय कहे तो 20 से 21 मिनट समय लग जाता है। इसके कहे तो 10 से 12 मिनट समय में मार देना चाहिए, ठीक है। इस जो पेपर है, ठीक है, जो स्टोरी है, इसको जो 434 वर्ड है, इसको कम से कम मिनिमम में कहे तो 15 मिनट से कम में मारना है, ठीक है। तो अभी आपका स्पीड कहे तो 30 पार जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आप सभी भी कहे तो कोई भी दिक्कत हो रहा है, ठीक है, तो आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से पूछ सकते हैं, ठीक है, कोई भी अपना डाउट। तो फ्रेंड्स सबको कुछ लिख कर दिखा रहा हूँ, ठीक है। अभी तो मोबाइल पकड़ा हुआ है, चलिए आप सभी कुछ लिख कर दिखा रहा हूँ, ठीक है। चलिए यहाँ पर इंटर, ठीक है। चलिए प्रयास करते हैं कुछ लिख कर दिखाने का आपको। जैसे मेरा नाम पड़ेगा राकेश, तो राकेश लिखने का प्रयास करते हैं। देखिए राकेश, ठीक है, यहाँ पर राकेश हो गया। अब राकेश कुमार लिखते हैं, ठीक है, कुमार लिखते हैं यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर राकेश कुमार लिख दिए। तो फ्रेंड्स आप सब भी मतलब कि कोई भी जितने भी कीबोर्ड की बटन है सब आप याद कर चुके होंगे, उम्मीद करते हैं, क्योंकि जल्दी ही आपका जो बिहार बेल्ट्रॉन का एग्ज़ाम है, ठीक है, बहुत ही जल्दी होने वाला है, ठीक है। तो आप सब ईमानदारी पूर्वक टाइपिंग मारिए, ठीक है। टाइपिंग, हिंदी टाइपिंग पे ज़्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि जो मेरिट बनने वाला है, ठीक है, इसी बेस पर ही बनेगा, ठीक है। तो फिर बनेगा फ्रेंड्स एक नए वीडियो में। आज के लिए जय हिंद, जय भारत।